नॉर्मल यूज़ होता है उस टाइप के दोस्तों हैं, आपको मैं दिखाने वाला हूँ। सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकन दबाएं ताकि वीडियो आप तक टाइम पर पहुँचे। जैसा ये होगा वैसे ही आपको बताने वाले हैं, आपकी शॉपिंग आसान हो जाएगी, इसलिए आप ज़रूर हमें सपोर्ट करिए। दोस्तों अब निकाल लेता हूँ इनको बाहर। दोस्तों ये दोनों बैग, इसके अंदर 2 बैग्स हैं। पहले मैं दिखाता हूँ आपको। एक दोस्तों ये वाला बैग है, इस पर ये कुछ पिंक स्टार आपको दिख रहा होगा। और दूसरा दोस्तों बैग ये वाला है। और दोस्तों ये इसका बिल है, इसका प्राइस दोस्तों है 325 रुपीज़। तो ये लगभग दोस्तों एक बैग जो है आपको पड़ने वाला है 162 रुपीज़ के। दोस्तों इसको डालते हैं साइड में। दोस्तों ये बिल्कुल प्लेन वाले दोस्तों 2 ऑप्शन आपको यहाँ मिल जाएंगे। इसमें आपको देख रहे हैं ये जो इसका जो पहले खोल लेता हूँ, उसको बाहर निकालता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों। ये जो बिल्कुल जो बेसिक वाले दोस्तों टोटे बैग हैं और इनके अंदर कुछ भी नहीं है, बिल्कुल सिंपल प्लेन दोस्तों। और आपको 150 रुपये में और 160 रुपये में क्या मिलेगा दोस्तों, इसका जो फैब्रिक है, ये अंदर इसके एक बटन लगा हुआ है। सो क्वालिटी इसकी बिल्कुल जो स्टार्टिंग वाली